Hey you guys, so today I'm really happy because I have received this Clovia box. Yes guys, this is my first ever collaboration with Clovia. They have sent me 4 night suits जो कि मेरी ही पसंद के हैं and these all are 100% good, 100% कॉटन नाइट सूट्स हैं. बहुत ही अच्छा इनका प्रिंट है एंड इनकी जो थीम बेस्ड प्रिंट है इन पे एंड इनके ऊपर मेरे को एक वीडियो बनाना है. सो अगर आप चाहते हैं कि आप ये वाला वीडियो देखें सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट गाइस. आई लव दीज नाइट सूट. ओके बाय.